ये मैं की आवाज आती कहाँ से? ये मैं की आवाज आती कहाँ से? कौन है वहाँ वाणी है आती जहाँ? कुछ तो बता प्यारे, कुछ तो बता प्यारे, गर तुझको पता है मुख बोलता है या तू बोलता है मुख बोलता है या तू बोलता है। बता तेरे मुख को, बता तेरे मुख को कौन खोलता है मुख बोलता है या तू बोलता है मुख बोलता है या तू बोलता है। तराजू देखें, तराजू इलेक्ट्रिक वाला नहीं है, हाथ वाला। कितने पलड़े होते हैं उसमें? 2। साधक कहता है ये कांटे तराजू जो हाथों में तेरे, ये कांटे तराजू जो हाथों में तेरे, सोच समझ कर उत्तर दे रे, सोच समझ कर उत्तर दे। क्या महाराज हाथ तौलते हैं, हाथ तौलते हैं या तू तौलता है मुख बोलता है या तू बोलता है मुख बोलता है या तू बोलता है। बता तेरे मुख को, बता तेरे मुख को कौन बोलता है मुख बोलता है बोलता है मुख बोलता है या तू बोलता है। सोचिएगा, पैर तुम खुद हो या पैर है तुम्हारे? पैर तुम खुद हो या पैर है तुम्हारे, सोच समझ कर समझा दे प्यारे, सोच समझ कर समझा दे प्यारे। पैर डोलते हैं, पैर डोलते हैं या तू डोलता है मुख बोलता है या तू बोलता है मुख बोलता है या तू बोलता है। बता तेरे मुख को, बता तेरे मुख को कौन खोलता है मुख बोलता है
बोलता है। कभी सोचिएगा, मुख बोलता है या तू बोलता है? वस्तुतः न मुख बोलता है न तू बोलता है, तेरे भीतर से भी तेरा भगवान बोलता है। जीवन में भगवत कृपा को जब हम अपनी उपलब्धि मानने लगेंगे, अभिमान होगा। सरकार है, इसलिए संतान कितनी भी मेहनत करके उत्तीर्ण हो, अच्छे मार्क्स लाए, नंबर आवे, ये कहिए आपने खूब मेहनत की, लेकिन तुम्हारे पर भगवान की बड़ी कृपा रही कि आप इस स्थिति में पहुंचे। भगवत कृपा।